अस्सलाम वालेकुम। ये एक भेड़ बराए फरोख्त है, नाल इंदा जा प्योर मुंदरा नाल है वाली भेड़। अगों दोबारा गब्बन क्रॉस हो गई है, सूई नूं 20 दिन हो गए ने, 20 ਤੋਂ 22 दिन हो गए ने सूई होई नूं। अगों फिर क्रॉस हो गई है। यह भेड़ नाल इंदा वाला जा बराए फरोख्त। कीमत है वीडियो के थले लिखी हुई आ रही तुहाडे सामने। मोबाइल नंबर भी यही थले लिखा हुआ आ रहा है, किसी ने अगर लेनी हो तो रब्ता करे। प्योर मुंदरी भेड़, साथ में इसका ये जा। किसने अगर लेना हो लाहौर के इलाका में तो हमसे रब्ता करे। लाहौर में प्योर मुंदरी भेड़ और उसका जा भी। भेड़ इसे सुबह हुए 20 दिन हो गए हैं, 20 दिन हो गए हैं इस भेड़ को सुबह हो गए। ये इसका जा है, एक ही दिया इसने। ठीक है जी, ये प्योर नकोड़ा और इसकी वेल सब कुछ ठीक है। ठीक है जी। तो कल यानी 19 दिन बाद ये दोबारा से गब्बन भी हो गई है। किसी ने अगर लेना हो वो हमसे रब्ता करें। कीमत और मोबाइल नंबर ये वीडियो के नीचे लिखा होगा, नज़र आ रहा होगा आपको। ये इसका नकोड़ा देखिए आप, ये भेड़ का नकोड़ा। ठीक है जी, ये इसकी वेल, ये चराई कर रही हैं आपके सामने, दोनों आपके सामने हैं। किसी ने अगर लेना हो लाहौर में वो हमसे रब्ता करें। बराए फरोख्त मेरा वीडियो सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आगे शेयर करें, किसी का भला हो जाए।